घोड़े ने जान बचाई, संकलित घोड़ा जीवन बंचाईला संकलित घोड़ा जीवन बचाई युद्ध, जंग लड़ाई संग्राम संग्राम महाराणा प्रताप का साथी था उनका जीवन ही रण क्षेत्र था न तो वे कभी संग्राम से डरते थे न उनके वीर सैनिक ही सवेरा हुआ नहीं कि वे कवच पहनकर हाथ में तलवार लेकर निकल पड़ते थे अकबर बादशाह की फौज से कहीं न कहीं मुकाबला हो जाता था अकबर राणा को अपने कब्जे में करना चाहता था

କବଚ ପିନ୍ଧି ହାତରେ ଖଣ୍ଡା ଧରି ବାହାରି ପଡ଼ୁଥିଲେ ବାଦ୍ଶା ଆକବର ସୈନ୍ୟମାନଙ୍କ ସହ କେଉଁଠି ନା କେଉଁଠି ମୁକାବିଲା ହୋଇଯାଉଥିଲା ଆକବର ରାଣାଙ୍କୁ ନିଜର ଆୟତରେ ରଖିବାକୁ ଚାହୁଁଥିଲେ ପ୍ରତାପ ପ୍ରତିଜ୍ଞା କରିଥିଲେ ପ୍ରାଣ ଦେବି କିନ୍ତୁ ମେବାଡ଼କୁ ମୁକ୍ତ କରିବି लड़ाई के मैदान में राणा का प्राण प्यारा साथी था उनका घोड़ा चेतक चमचमाता श्याम रंग गठा हुआ शरीर चेतक घोड़ा किसी वीर से कम न था वह भी जैसे युद्ध विद्या जानता था दुश्मन की हर चाल को यह पहचान लेता था एन वक्त पर ऐसा उछलता कि दुश्मन का बार खाली जाता रण में उसने कई बार राणा की जान बचाई थी राणा उस पर सवार होते तो वह बहुत खुश होता घुड़सवार के लिए उसके घोड़े का होशियार होना बहुत जरूरी है जदा खतरा रे राणाकर प्राणप्रिय साथी घोड़ा चेतक चिकण श्यामल रंग खुष्ट पृष्ठ शरीर चेतक घोड़ा कोणासी वीर ठारो कम नथिला से विद्या विद्या विद्याजाणी शत्रूं प्रत्येक चाल चालकु जिपास ठीक समेर एपरी देऊ ला शत्र आक्रमण व्यर्थ से लाते थर जुद्धा जीवन ब राणा ता उ सवार बहुत खुशी होऊ ला घोडा चढाळी त्या घोडा हुशिया चालाक अत्यंत जरूरी जरूरिया थे। आज राणा प्रताप बड़ी लड़ाई में जा रहे थे हल्दी घाटी की संकरी पहाड़ी गली विशाल मुगल सेना का यही आसानी से सामना किया जा सकता है वैसे तो वे पहले कई बार बादशाही फौज से लोहा ले चुके थे कभी जीतते कभी हार जाते मगर आज की लड़ाई तो हर हालत में जीतनी होगी मुगल राजपूती शौर्य की शान देखें। राणा ने चेतक की पीठ थपथपाई चेतक ने कान फड़फड़ाए राणा ने पुचकारा तो वह पूछ हिलाने लगा जैसे हिनहिनाकर बोला राणा मैं तो तुम्हें लेने को हरदम तैयार हूँ आजी राणा प्रताप बहुत बड़ा युद्ध रे जाऊ थिले से थिले ହଳଦୀ ଘାଟିର ସଂକୀର୍ଣ୍ଣ ପାହାଡ଼ି ଗଳି ଏହିଠାରେ ବିଶାଳ ବିଶାଳ ମୋଗଲ ସେନାର ସହଜରେ ମୁକାବିଲା କରାଯାଇପାରେ ଏପରି ତ ସେ ପୂର୍ବରୁ କେତେଥର ବାଦ୍ଶାହୀ ସୈନ୍ୟ ସହ ଲଢ଼େଇ କରିସାରିଥିଲେ କେବେ ଜିତାନ୍ତି କେବେ ହାରିଥାନ୍ତି କିନ୍ତୁ ଆଜିର ଲଢ଼େଇ ଯେକୌଣସି ପ୍ରକାର ଜିତିବାକୁ ହେବ ମୋଗଲମାନେ ରାଜପୁତ सर्जरा गौरव देखंतो राणा चेतक र रा। पीठी थापडाइले चेतक कानो को हलायला राणा स्नेह रे आउसीबा को से लांजा हलायबा ला। ला, को लागिला जपरी मुंडा हलाय कहिला राणा मु तो तुमको नेवा सब वेळ प्रस्तुत अच्छी घोड़े ने जान बचाई संकलित युद्ध जंग लड़ाई संग्राम संग्राम महाराणा प्रताप का साथी था उनका जीवन ही रणक्षेत्र था न तो वे कभी संग्राम से डरते थे न उनके वीर सैनिक ही सवेरा हुआ नहीं कि वे कवच पहनकर हाथ में तलवार लेकर निकल पड़ते थे अकबर बादशाह की फौज से कहीं न कहीं मुकाबला हो जाता था अकबर राणा को अपने कब्जे में करना चाहता था प्रताप ने प्रतिज्ञा की थी प्राण दूंगा पर मेवाड़ को मुक्त करूंगा लड़ाई के मैदान में राणा का प्राण प्यारा साथी था उनका घोड़ा चेतक चमचमाता श्याम रंग गठा हुआ शरीर चेतक घोड़ा किसी वीर से कम न था वह भी जैसे युद्ध विद्या जानता था दुश्मन की हर चाल को यह पहचान लेता था एन वक्त पर ऐसा उछलता कि दुश्मन का वार खाली जाता रण में उसने कई बार राणा की जान बचाई थी राणा उस पर सवार होते तो वह बहुत खुश होता घुड़सवार के लिए उसके घोड़े का होशियार होना बहुत जरूरी है आज राणा प्रताप बड़ी लड़ाई में जा रहे थे हल्दी घाटी की संकरी पहाड़ी गली विशाल मुगल सेना का यही आसानी से सामना किया जा सकता है वैसे तो वे पहले कई बार बादशाही फौज से लोहा ले चुके थे कभी जीतते कभी हार जाते मगर आज की लड़ाई तो हर हालत में जीतनी होगी मुगल राजपूती शौर्य की शान देखें। राणा ने चेतक की पीठ थपथ पाई चेतक ने कान फड़फड़ाए राणा ने पुचकारा तो वह पूछ हिलाने लगा जैसे हिनहिना कर बोला राणा मैं तो तुम्हें लेने को हरदम तैयार हूँ।